So hello guys, this is your mentor Bharat Sahu welcomes you in this knowledgeable video. In previous video, we have understood the syllabus and the units that will come in CBSE board exam of subject Artificial Intelligence and its code is 417. If you have not seen the video, link is in the description. So let us start with part B, that is vocational skill. We are covering part B because part B contains 40 marks that will come in our board exam, and after completing part B we will cover part A. Let us see what all units to be assessed in CBSE exam, that is in our theory exam. Unit 1, that is fundamental concept of AI. Unit 2, AI project cycle. Unit 6, that is NLP, natural language processing. And unit 7, evaluation. These all four units will be assessed in our theory exam, that is in our board exam. So let us see what all topics we will cover in unit 1, that is introduction to AI. In unit 1 we are having 4 session, means we can say 4 chapters or 4 sub parts of unit 1. Session 1 contains fundamental concept of AI. In this we will study what is AI, what is not AI, what comes under AI. In session 2, domains of AI. Session 3, AI applications. AI applications means where the AI is being used in real life. And session 4, that is AI ethics. In session 1, that is fundamental concept of AI, we will cover what is intelligence, what is the role of intelligence in day-to-day life, type of intelligence by Howard Gardner, what is decision making, what is AI, what is not AI, and how machine can become intelligent. So let us start with our session 1 of unit 1, that is fundamental concept of AI. अब यहाँ पर हम लोग ये देखेंगे कि AI क्या है, means artificial intelligence क्या है, what is AI? Artificial means an object or anything which is made by human being. यहाँ पर हम लोग ये बोलना चाह रहे हैं कि ऐसा कोई भी object या ऐसा कोई भी material जो human being create करता है उसको हम लोग बोलते हैं artificial. और intelligence होता है हमारा thinking power and problem solving ability. Means हमारे day to day life में कोई ना कोई हम लोग problem को face करते हैं, तो उसको हम लोग अपने इंटेलिजेंस का यूज करते हुए उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं इंटेलिजेंटली. तो यहाँ पर ये दोनों वर्ड जब मिलता है हमारे पास, तो यहाँ पर ये हो जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. अब ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो ह्यूमन के इंटेलिजेंस को सिमुलेट करता है इन द फॉर्म ऑफ मशीन और एप्लीकेशन. मीन्स ह्यूमन जैसे अपने इंटेलिजेंस का यूज करते हुए अपने डे टू डे लाइफ के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है, उसको यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, उसको मशीन के अंदर इनबिल्ड करते हैं विद द हेल्प ऑफ हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर, दैट इज नोन एज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. अब यहाँ पर आर्टिफिशियल इस कारण बोला जाता है क्योंकि इसको हम ह्यूमन ही क्रिएट कर रहे हैं. ह्यूमन ही क्रिएट कर रहे हैं का सेंस ये होता है कि ह्यूमन ही यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को सिमुलेट कर रहा है, मीन्स ह्यूमन के इंटेलिजेंस को सिमुलेट कर रहा है इनसाइड मशीन और एप्लीकेशन with the help of hardware and software or coded heuristics. कि what is intelligence? Intelligence का मतलब ये होता है कि हम लोग problems को कैसे solve कर रहे हैं on the basis of knowledge we acquire. Means अगर मैं आपको ये बोलता हूँ, हम लोग class 10th में पढ़ रहे हैं अभी, how many planets are there in our solar system? अगर ये question मैं आपको करता हूँ, तो ये चीज हमने अभी 10th class में नहीं पढ़ा है, ये हमने 6th, 7th में geography के subjects में पढ़ चुका है. लेकिन जब हम अभी आपसे question कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, आंसरेबल हो रहे हैं ऑन द बेसिस ऑफ प्रीवियस नॉलेज. मीन्स आपके पास में वो नॉलेज है, उस चीज का नॉलेज है जो आपके आप जो प्रॉब्लम को आप फेस कर रहे हैं अभी, तो उसको अगर आप लोग सॉल्व कर सकते हैं तो उसको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं इंटेलिजेंस. अब यहाँ पर हम लोग ये नहीं बोल सकते कि इंटेलिजेंस बस ह्यूमन बींग्स के अंदर ही होता है. इंटेलिजेंस जो है ह्यूमन बींग्स, एनिमल, बर्ड एंड इवन मशीन के अंदर भी होता है नाउडेज. और वही इंटेलिजेंस जो मशीन के अंदर होता है उसी चीज को हम लोग बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. सो लेट अस सी व्हाट इज द रोल ऑफ इंटेलिजेंस इन आवर डे टू डे लाइफ. सो हमने बचपन में, मतलब मींस क्लास 3rd, 4th, 5th में हम लोगों ने स्टोरी सुना था रैबिट एंड द लायन का. यहाँ पर रैबिट को सर्वाइव करने के लिए उसने क्या किया था, अपने इंटेलिजेंस का यूज करते हुए लायन को ये बोल दिया था कि इस वेल में, मीन्स इस कुएं में एक और शेर रहता है जो आपसे भी ताकतवर है. और यहाँ पर लेकिन इस रैबिट ने क्या किया था, अपने इंटेलिजेंस का यूज किस लिए किया था,
अपने सर्वाइवल के लिए किया था। सेकंड स्टोरी जब हम लोगों ने देखा यहाँ पर थर्स्टी क्रो का, तो यहाँ पर क्रो ने क्या किया, उस क्रो को एक पॉट मिला था, उसमें बहुत कम पानी था। क्रो ने क्या किया, अपने इंटेलिजेंस का यूज करते हुए उसने क्या किया, थोड़े थोड़े पेटल्स जो है, मीन्स थोड़े थोड़े जो कंकड़ जो है, उसको वो उठा उठा के लाया और उसने क्या किया, यहाँ पर उस घड़े में डालता गया। तो उसने क्या किया, अपने इंटेलिजेंस का यूज किया, किसके लिए यूज किया, अपने थर्स्ट को सेटिस्फाई करने के लिए। मीन्स यहाँ पर भी जब हम लोग देखते हैं कि क्रो ने अपने इंटेलिजेंस का यूज क्यों किया, सर्वाइवल के लिए यूज किया। जब थर्ड चीज में आते हैं हम लोग, दैट इज मशीन इंटेलिजेंस विच इज नोन एज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, मशीन के अंदर ह्यूमंस के इंटेलिजेंस को सिमुलेट करते हैं, उसी चीज को हम लोग यहाँ पर बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। सो यहाँ पर हम लोग ये देखते हैं कि हाउ मेनी टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस दैट इज अक्वायर्ड बाय ह्यूमन बीइंग। नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस, नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस का मतलब ये होता है कि हम लोग आइडेंटिफाई कर सकें लिविंग थिंग के ऊपर एंड नॉन लिविंग बींग के ऊपर। मीन्स हम लोग ये आइडेंटिफाई कर सकें कि हाँ ये आर्टिफिशियल है, ये नेचुरल है, इस चीज को हम लोग बोलते हैं नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस। सेकेंड होता है हमारा म्यूजिकल इंटेलिजेंस। म्यूजिकल इंटेलिजेंस मीन्स यहाँ पर जिस पर्सन को नॉलेज हो पिच का, रिदम का, टिम्बर का, टोन का, उसको हम लोग बोलते हैं म्यूजिकल इंटेलिजेंस। मीन्स ऐसे बहुत सारे म्यूजिशियंस हैं, ऐसे बहुत सारे सिंगर्स हैं जिनको इसका नॉलेज होता है। थर्ड है हमारा लॉजिकल एंड मैथमेटिकल इंटेलिजेंस। लॉजिकल का मतलब होता है कि आप लोग अपने कॉग्निटिव माइंड को कैसे यूज कर रहे हैं प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। और सेकंड होता है मैथमेटिकली। मैथमेटिकली मतलब अगर मैं आपसे क्वेश्चन कर रहा हूँ व्हाट इज द क्यूब ऑफ 9, तो यहाँ पर ये होता है हमारा, हम लोग मैथमेटिकल इंटेलिजेंस का यूज कर रहे हैं। मीन्स मैथमेटिकल ऑपरेशंस का यूज कर रहे हैं टू परफॉर्म द सॉल्यूशन। एग्जिस्टेंशियल इंटेलिजेंस, एग्जिस्टेंशियल इंटेलिजेंस का मतलब क्या होता है, यहाँ पर जो पर्सन जो है वो ओवर थिंक करते हैं, मीन्स मीनिंग ऑफ लाइफ क्या है, मीन्स हम लोगों ने जन्म लिया तो क्यों जन्म लिया, उस जन्म लेने के पीछे का रीजन क्या है, मीन्स हम किस कारण से जन्म लिए, वो सब आता है हमारे एग्जिस्टेंशियल इंटेलिजेंस में। है हमारा लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस। लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस मीन्स हम लोग लैंग्वेज का नॉलेज रखना। लैंग्वेज का नॉलेज रखना मीन्स कि हम लोग कोई भी लैंग्वेज को एक्सप्रेस करते हैं विद द हेल्प ऑफ जेस्चर एंड पोस्चर, वो हो चीज होता है हमारा लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस। मीन्स ऐसे कोई भी वर्ड है जो जिसके सिनोनिम्स हैं, तो उसको हम लोग यूज करते हैं, सिनोनिम्स का यूज करते हैं। मीन्स ऐसा कोई भी वर्ड होता है जिसका एन नंबर ऑफ मीनिंग्स होता है, एन नंबर ऑफ वर्ड्स होते हैं सेम मीनिंग के, वो कहलाते हैं हमारे सिनोनिम्स। तो ये सब का जब हम लोग यूज करते हैं तो वो कहलाता है हमारा लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस। इसके बाद आता है हमारा इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। इंटरपर्सनल एंड इंट्रापर्सनल। इंटरपर्सनल का मतलब होता है हमारा बिहेवियर सोसाइटी में कैसा है। मींस जब हम अपने आप को प्रेजेंट करते हैं सोसाइटी में, मींस एन नंबर ऑफ पीपल के बीच में, तो हमारा जो बिहेवियर है वो कैसा है, वो कहलाता है हमारा इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। मींस एबिलिटी टू अंडरस्टैंड इंटरेक्ट इफेक्टिवली विद अदर्स, चाहे वो वर्बली हो चाहे वो नॉन वर्बली हो। मीन्स हम लोग एक लेटर भी लिख रहे हैं तो हमारा जो इंटेंशन है वो हमारा सही होना चाहिए। मीन्स व्हाइल राइटिंग अ लेटर वी शुड बी पोलाइट। सेवेंथ है हमारा इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस। इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस का मतलब होता है अपने आप को कैसा रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। मीन्स अगर मैं कोई भी बुक को स्टडी कर रहा हूँ तो वो मैं अपने लिए कर रहा हूँ। इंट्रापर्सनल मीन्स फॉर वन सेल्फ। मीन्स अगर हम लोग कोई भी स्टडी कर रहे हैं तो हम लोग सेल्फ सेल्फ के लिए कर रहे हैं, हमारे अपने लिए कर रहे हैं। अगर हम लोग कुछ मोटिवेशनल वीडियो देखते हैं तो हम लोग किसके लिए देखते हैं, सेल्फ मोटिवेशन के लिए देखते हैं। बॉडली कैनेस्थेटिक इंटेलिजेंस। बॉडली कैनेस्थेटिक का मतलब यहाँ पर ये होता है बॉडी एंड कैनेस्थेटिक मींस माइंड। बॉडी एंड माइंड का जब कनेक्शन होता है तो यहाँ पर कहलाता है वो बॉडली कैनेस्थेटिक इंटेलिजेंस। मींस व्हाइल वॉकिंग आल्सो वी यूज बॉडली कैनेस्थेटिक इंटेलिजेंस। एंड लास्ट वन इज स्पेटियल इंटेलिजेंस। स्पेटियल इंटेलिजेंस मींस यहाँ पर हम लोग कोई भी विजुअल जो आर्ट्स रहते हैं उसको ग्राफिकली कैसे हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मींस अगर मैं कोई भी टू डी पिक्चर दिखा रहा हूँ आपको, टू डायमेंशनल पिक्चर दिखा रहा हूँ, लेकिन आपको वो ऐसा लग रहा है कि वो थ्री डायमेंशनल पिक्चर है, तो वो कहलाता है हमारा स्पेटियल इंटेलिजेंस। हम लोग इसके बाद में यहाँ पर एग्जाम्पल्स भी देखेंगे हर एक इंटेलिजेंस का, और किसने इंटेलिजेंस को इंट्रोड्यूस किया था वो सब भी देखेंगे हम लोग अभी। हियर इज द एग्जाम्पल ऑफ नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस। नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस का मतलब हम लोग ने क्या समझा था, जो नेचर को स्टडी करता है। नेचर को स्टडी करता है मीन्स नेचर के बिहेवियर को स्टडी करता है, वो कहलाता है हमारा नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस। जैसे डॉक्टर
आर के पचूरी मीन्स, जैसे यहाँ दो एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास में, एक है डॉक्टर आर के पचूरी दैट इज नोन एज राजेंद्र कुमार पचूरी, दैट इज वन ऑफ द मोस्ट फेमस इंडियन एनवायरमेंटलिस्ट। एनवायरमेंटलिस्ट मतलब यहाँ पर उन्होंने नेचर को स्टडी किया था, नेचर के बारे में समझा था, नेचर को समझा था। और सेकंड है हमारे मिस्टर सुंदरलाल बहुगुणा, दैट इज नोन एज द लीडर ऑफ चिपको मूवमेंट। लीडर ऑफ चिपको मूवमेंट मतलब यहाँ पर जब हमारा चिपको मूवमेंट स्टार्ट हुआ था तो उसको सुंदरलाल बहुगुणा जी ने ही स्टार्ट किया था। जब हिमालय के फॉरेस्ट को कट किया जा रहा था तो इन्होंने और इनकी फैमिली ने पूरा चिपको मूवमेंट स्टार्ट किया था। जब हम लोग म्यूजिकल इंटेलिजेंस के बारे में सुनते हैं तो म्यूजिकल इंटेलिजेंस का मतलब क्या होता है, जिसको टिम्बर, टोन, रिदम ये सब का नॉलेज हो। तो ये सब का नॉलेज किनको हो सकता है, या तो कंपोजर को हो सकता है, या तो सिंगर को हो सकता है, या तो सॉन्ग राइटर को हो सकता है। और ये सब कौन है हमारे, एक है हमारे लता मंगेशकर जी जो कि बहुत ही फेमस सिंगर थे हमारे, और सेकंड है हमारे अल्लाह रखा रहमान जी। इन्हीं का ही नाम है ए आर रहमान, उनका पूरा नाम है अल्लाह रखा रहमान। ये हमारे इंडियन म्यूजिशियन है, कंपोजर है, सॉन्ग राइटर है। थर्ड क्या है हमारा, लॉजिकल एंड मैथमेटिकल इंटेलिजेंस। लॉजिकल एंड मैथमेटिकल इंटेलिजेंस का हमने देखा था कि लॉजिकल का मतलब क्या होता है, कि हम लोग अपनी बुद्धि का यूज करते हुए, अपने माइंड का यूज करते हुए, अपने कॉग्निटिव माइंड का यूज करते हुए हम लोग कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं। तो यहाँ पर लॉजिकल एंड मैथमेटिकल इंटेलिजेंस के बेस्ट एग्जाम्पल है हमारे आर्यभट्ट, एल्बर्ट आइंस्टाइन, हु इज नोन एज फादर ऑफ फिजिक्स। एंड आर्यभट्ट फर्स्ट मेजर मैथमेटिशियन फ्रॉम द क्लासिकल एज ऑफ इंडियन मैथमेटिक्स। एग्जिस्टेंशियल मीन्स जो बहुत ही डीप में जाके स्टडी करते हैं अपने आप को, मीन्स हम लोगों ने इस जीवन में पैदा हुए तो क्यों हुए, हम लोग अपने कर्म को कैसे रखना चाहिए, ये सब जो रहता है हमारा वो एग्जिस्टेंशियल इंटेलिजेंस में। और उसके एग्जाम्पल है हमारे शिवानंद सरस्वती जी एंड सदगुरु जी। शिवानंद सरस्वती जी जो हैं वो हिंदी स्पिरिचुअल टीचर हैं, और सदगुरु जी जो हैं योगा सेंटर है उनका, जो कि स्पिरिचुअल एक्टिविटीज कराते हैं, मीन्स बहुत ही अच्छे वो मोटिवेशनल स्पीकर्स भी हैं। स्पेटियल इंटेलिजेंस का मतलब यहाँ पर ये होता है कि हम अपने आर्ट को किस वे में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मीन्स हम कोई भी आर्ट बना रहे हैं या कोई भी पेंटिंग बना रहे हैं तो उसको किस वे में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो होता है हमारा स्पेटियल इंटेलिजेंस। जैसे मोनालिसा का जो पेंटिंग है उसको किसने बनाया था, लियोनार्डो द विंची ने। सेकेंड जो है वो हमारे हैं गुस्तावे एफिल, एफिल टावर जो है उसको इन्होंने डिजाइन किया था। उसके बाद हम लोग देखते हैं एग्जाम्पल ऑफ लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस। लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस मीन्स विद द हेल्प ऑफ लैंग्वेज हाउ वी कैन, हम लोग कैसे लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, वो आता है हमारा लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस में। मीन्स हमारे पास में लैंग्वेज का कितना नॉलेज है। और जो हमारे एपीजे अब्दुल कलाम थे, जो 11th प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे। सेकेंड है हमारे महात्मा गांधी, जो कि इंडियन लॉयर भी थे, एंटी कॉलोनियल भी थे, नेशनलिस्ट भी थे, पॉलिटिशियन भी थे। उनको भी बहुत अच्छा नॉलेज था किसका, लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस का। एग्जाम्पल ऑफ इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। इंटरपर्सनल में हम लोगों ने क्या देखा था, अपने आप को कैसे हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं सोशली, मीन्स जब हमारा बिहेवियर कैसा रहता है सोशली में। जैसे हमारे स्वामी विवेकानंद जी, उन्होंने हमेशा जो काम किया, जितने भी काम किए उन्होंने लोगों के भलाई के लिए किए। सेम वैसे ही हमारे मदर टेरेसा जी, उन्होंने भी जितने काम किए लोगों के भलाई के लिए किए, मीन्स अपने आप को निछावर कर दिए दूसरों के लिए, वो कहलाते हैं हमारे इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। इंट्रापर्सनल में भी सेम हमारे एपीजे अब्दुल कलाम जी एंड महात्मा गांधी बेस्ट एग्जाम्पल है हमारे इंट्रापर्सनल के। इसके बाद हम लोग ये देखते हैं कि बॉडली किनेस्थेटिक इंटेलिजेंस क्या होता है। बॉडली किनेस्थेटिक इंटेलिजेंस, जैसे कि हमारे नीरज चोपड़ा जी जो हैं उन्होंने जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल लेके आया, विश्वनाथ आनंद जी, यह अपने माइंड और बॉडी का 100% कनेक्शन के साथ में यूज करना, उसको हम लोग बोलते हैं बॉडली कनेस्थेटिक इंटेलिजेंस। अब ये जो 9 टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस है उसको इंट्रोड्यूस किया गया था हार्वर्ड गार्डनर के थ्रू इन ईयर 1983। मीन्स ये हार्वर्ड गार्डनर जो थे वो अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने ये बोला था कि हाँ ये 9 टाइप ऑफ इंटेलिजेंस जो है वो हर ह्यूमन के अंदर कहीं ना कहीं रहता है, भले वो 10% में रहे, भले वो 20% में रहे, भले वो 40% में रहे, लेकिन ये 9 टाइप ऑफ इंटेलिजेंस जो है वो सभी ह्यूमन बीइंग्स के अंदर में रहता है। हार्वर्ड गार्डनर ने ये इंट्रोड्यूस किया गया था, हार्वर्ड गार्डनर के थ्रू इंट्रोड्यूस किया गया था इन ईयर 1983।
तो यहाँ पर अगर हमारे पास में क्वेश्चन आता है हमारे बोर्ड एग्जाम में कि हु इंट्रोड्यूस्ड ह्यूमन इंटेलिजेंस एंड हाउ मेनी टाइप्स ऑफ ह्यूमन इंटेलिजेंस आर देयर, तो हम लोग यहाँ पर डायरेक्टली बोल सकते हैं कि देयर आर 9 टाइप्स ऑफ ह्यूमन इंटेलिजेंस विच वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय हार्वर्ड गार्डनर एंड अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट इन ईयर 1983। और 9 टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस क्या है हमारे? नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस, म्यूजिकल इंटेलिजेंस, लॉजिकल मैथमेटिकल इंटेलिजेंस, एग्जिस्टेंशियल इंटेलिजेंस, लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस, उसके बाद इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस, इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस, बॉडी कैनेस्थेटिक इंटेलिजेंस एंड लास्ट वन इज स्पेटियल इंटेलिजेंस। और इसके एग्जाम्पल्स भी आप लोग लिख सकते हैं अपने आंसर को अच्छा प्रेजेंट करने के लिए। सेकंड टॉपिक है हमारा डिसीजन मेकिंग। अब यहाँ पर डिसीजन मेकिंग हमारा होता क्या है? जहाँ पर हमारे पास एन नंबर ऑफ ऑप्शंस रहते हैं जिसको हम लोग अच्छे से स्टडी करके उसको ऑप्ट करते हैं, उसको सेलेक्ट करते हैं, दैट इज नोन एज डिसीजन मेकिंग। मीन्स यहाँ पर अगर हम लोग इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग चले तो डिसीजन मेकिंग इज अ प्रोसेस ऑफ सेलेक्टिंग द बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन फ्रॉम द ऑल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन। ऑल्टरनेटिव कोर्स मीन्स यहाँ पर हमारे पास एन नंबर ऑफ ऑप्शंस रहेंगे, उसको हम लोग को स्टडी करना है अच्छे से, मीन्स उसको अच्छे से समझना है। उसको समझने के बाद में हम लोग एन नंबर ऑफ ऑप्शंस में से कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं अकॉर्डिंग टू अवर सिचुएशन और अकॉर्डिंग टू अवर एनालिसिस, दैट इज नोन एज डिसीजन मेकिंग। सो यहाँ पर हम लोग अपने इंटेलिजेंस का यूज़ कैसे करते हैं डिसीजन मेकिंग के लिए? पहले हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं किसको, प्रॉब्लम को। आइडेंटिफाई मीन्स प्रॉब्लम को अच्छे से समझते हैं कि प्रॉब्लम है क्या। उसके बाद में हम लोग क्या करते हैं, आइडेंटिफाई द ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन और चॉइसेस, मीन्स उसके क्या क्या चॉइसेस हो सकते हैं, क्या क्या उसके सॉल्यूशन हो सकते हैं, उसको अच्छे से स्टडी करना। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, सेलेक्ट सेलेक्ट अमंग ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन एज योर सॉल्यूशन। मीन्स जहाँ पर हमारे पास में एन नंबर ऑफ सॉल्यूशंस थे उसमें से हम लोग कोई भी एक सॉल्यूशन को सेलेक्ट करते हैं जो हमारे हमारे लिए यूजफुल हो। उसके बाद नेक्स्ट क्या आता है हमारे पास, यहाँ पर फोर्थ स्टेज क्या होता है, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ सेलेक्टेड ऑप्शन, सेलेक्टेड सॉल्यूशन, उसको हम लोग क्या कर देते हैं, इम्प्लीमेंट कर देते हैं। और जो हमारा डिसीजन रहता है वो या तो हमारा सही रहता है या तो हमारा वो गलत रहता है। अगर गलत हुआ हमारा डिसीजन तो वापस ये जो साइकिल रहेगा हमारा, आइडेंटिफाइंग द प्रॉब्लम, आइडेंटिफाइंग द ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस, ये सब हमारा रिपीट होते जाएगा वैसे ही। तो यहाँ पर हम लोग ये देख रहे हैं कि अपने इंटेलिजेंस का हम लोग यूज़ कैसे करते हैं डिसीजन मेकिंग में। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है हमारे पास में डिसीजन मेकिंग। जब हम लोग 10th क्लास को पास आउट कर जाएंगे, मीन जब हम लोग 11th क्लास में एडमिशन लेंगे, तो वहाँ पर हमारे पास में 3 ऑप्शंस रहेंगे एज अ स्ट्रीम। फर्स्ट ऑप्शन विल बी अवर साइंस, सेकेंड ऑप्शन विल बी कॉमर्स, थर्ड ऑप्शन विल बी अवर आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज। जैसे ही हमारे बोर्ड के रिजल्ट आ जाएंगे हमारे पास में ये 3 ऑप्शंस रहेंगे। अब अकॉर्डिंग टू अवर ओपिनियन, अकॉर्डिंग टू अवर एनालिसिस, अकॉर्डिंग टू अवर फ्यूचर, हम लोग क्या करेंगे, तीनों स्ट्रीम्स में से कोई भी एक स्ट्रीम को सेलेक्ट करेंगे। ये कहलाता है हमारा डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग हमारा क्या हो सकता है, या तो सही होगा या तो गलत होगा। तो ये हमारा एग्जाम्पल था किसके लिए, डिसीजन मेकिंग के लिए। अब हम लोग यहाँ पर ये देखते हैं कि वॉट इज ए आई एंड वॉट इज नॉट ए आई। पहले तो हम लोग ये देख लेते हैं कि वॉट इज ए आई। ए आई क्या होता है, हम लोग ह्यूमन के इंटेलिजेंस को जब मशीन में सिमुलेट करते हैं, मीन्स मशीन को ऐसा बनाते हैं सेम एज ह्यूमन बींग, सेम एज ह्यूमन इंटेलिजेंस, वो कहलाता है हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इन वन लाइन वी कैन से अ मशीन और एप्लीकेशन विच मिमिक द ह्यूमन इंटेलिजेंस इज नोन एज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या क्या होता है, AI हमारा प्रेडिक्ट कर सकता है आंसर को विद द हेल्प ऑफ अवेलेबल सेट ऑफ इंफॉर्मेशन। मीन्स अगर हम लोगों ने उसको कुछ इन्फॉर्मेशन दे दिया तो वो क्या कर सकता है, प्रेडिक्ट कर सकता है हमारे आंसर को। AI कैन मेक डिसीजन फ्रॉम अवेलेबल ऑप्शन। यहाँ पर हम लोग AI क्या कर सकते हैं, यहाँ पर डिसीजन भी मेक कर सकता है, डिसीजन बना सकता है वो विद द हेल्प ऑफ ऑप्शंस वी यूज टू गिव। AI बेस्ड सिस्टम कैन मेक कन्वर्सेशन विद ह्यूमन, दैट इज NLP। AI बेस्ड सिस्टम जो रहते हैं यहाँ पर, AI बेस्ड एप्लीकेशन और AI बेस्ड मशीन जो रहते हैं वो विद द हेल्प ऑफ नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग ह्यूमन के साथ में कम्युनिकेशन कर सकते हैं, ह्यूमन के साथ में कन्वर्सेशन कर सकते हैं। वो हमारा बेस्ड रहता है किसके ऊपर, AI के ऊपर। विद द हेल्प ऑफ AI सेल्फ ड्राइविंग व्हीकल इज पॉसिबल। विदाउट AI मीन्स सेल्फ ड्राइविंग व्हीकल के अंदर हमारा AI ही बस नहीं रहता, उसके अंदर हमारा AI भी रहता है, सेंसर भी रहता है, एक्चुएटर भी रहता है, हमारा GPS भी रहता है। ये सब हमारे टेक्नोलॉजीज, AI बेस्ड टेक्नोलॉजीज मिलके हमारे सेल्फ ड्राइविंग व्हीकल को कंप्लीट करते हैं।
उसके बाद में हमारा एआई बेस्ड टेक्नोलॉजी कैन रिकॉग्नाइज एंड रीड फ्रॉम इमेज विद द हेल्प ऑफ सीवी। यहाँ पर विद द हेल्प ऑफ सीवी हम लोग क्या कर सकते हैं, एआई के टेक्नोलॉजी का हेल्प लेके हम लोग कोई भी मैटर को हम लोग स्टडी कर सकते हैं, कोई भी इमेजेस को हम लोग रीड कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ सीवी। मीन्स सीवी इज नोन एज कंप्यूटर विजन। कंप्यूटर विजन मतलब यहाँ पर यह होता है कि कंप्यूटर को एबिलिटी प्रोवाइड करना या कंप्यूटर को ऐसा प्रॉपर्टी प्रोवाइड करना कि वो विजन की हेल्प से, मीन्स वो देख के खुद ही वो लर्न कर सके या खुद ही वो डेटा को कैप्चर कर सके, वो कहलाता है हमारा सीवी, दैट इज कंप्यूटर विजन। व्हाट इज नॉट एआई, मींस एआई क्या नहीं है। एआई क्या है, हम लोगों ने क्या देखा पिछले ईयर में कि एआई का मतलब क्या होता है, जो भी मशीन या एप्लीकेशन ह्यूमन के बिहेवियर को मिमिक कर रहा है वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्या कहलाता है, हमारा एआई। अब एआई क्या नहीं है, एआई अ मशीन और एप्लीकेशन विच डू नॉट मिमिक ह्यूमन इंटेलिजेंस आर नॉट एआई। मीन्स एआई इज नॉट जस्ट ऑटोमेशन, मीन्स एआई बस ऑटोमेशन नहीं है हमारा। एआई के अंदर हम लोग एन नंबर ऑफ टेक्नोलॉजीज का यूज करते हुए हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बनाते हैं। मीन्स ऐसा नहीं है कि हम लोग जैसे मॉल में जाते हैं तो हमारा जो ग्लास का डोर रहता है, एंट्रेंस डोर जो रहता है, वो ऑटोमेटिक ओपन हो जाता है, वो ऑटोमेशन है हमारा। 100% ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, वो हमारा ऑटोमेशन है। ये सब जो है वो हमारा एआई नहीं है। मीन्स ऑल द ऑटोमेटिक मशीन्स आर नॉट एआई। एआई इज नॉट सिंगल एंटिटी, मीन्स एआई एक सिंगल एंटिटी नहीं है। मीन्स जैसा ह्यूमन बींग क्या है, एक सिंगल एंटिटी है। मीन्स उसके हाथ को अलग निकाल के नहीं रख सकते, उसके पैर को अलग नहीं निकाल के रख सकते, उसके सर को अलग नहीं निकाल के रख सकते। वो क्या है, हम जो है ह्यूमन बींग जो है वो सिंगल एंटिटी है। वैसे ही जो मशीन है वो सिंगल एंटिटी नहीं है। मीन्स एआई क्या नहीं है, सिंगल एंटिटी नहीं है। मीन्स एन नंबर ऑफ टेक्नोलॉजीज का यूज करके हमारा एआई बनता है। मीन्स हम लोग कोई भी एक टेक्नोलॉजी का यूज करके, मीन्स जैसे एनएलपी का यूज करके या सीवी का यूज करके, हम लोग ये नहीं बोल सकते कि हम लोग जो एआई मशीन या एआई एप्लीकेशन बनाए हैं वो हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। एआई इज नॉट हैविंग इमोशन, एआई के अंदर इमोशंस नहीं होते हैं। मीन्स हम लोग ये बोल सकते हैं सीरी या अलेक्सा को कि प्लीज है सीरी है अलेक्सा प्लीज प्ले सैड सॉन्ग फॉर मी, लेकिन जब हम लोग रोएंगे तो वो अलेक्सा या सीरी हमारे साथ नहीं रोएगा। मीन्स उसके अंदर हमारे इमोशंस नहीं होते। और एआई क्या नहीं है हमारा, मैजिक नहीं है। मैजिक नहीं है का मतलब, यहाँ पर एआई के लिए हम लोग को कोड लिखना पड़ता है, उसके लिए एल्गोरिदम फाइंड आउट करना रहता है, उसके लिए प्रोग्राम लिखना रहता है, उसके लिए मैकेनिज्म यूज होता है। ये कोई मैजिक नहीं है हमारा एआई जो है वो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इज नॉट अ मैजिक। अब यहाँ पर हम लोग ये देखते हैं कि हाउ मशीन बिकम इंटेलिजेंट। मीन्स हम लोग अगर मशीन को इंटेलिजेंट बनाना चाहते हैं, मीन्स मशीन को ह्यूमन की तरह बिहेव करवाना चाहते हैं, ह्यूमन की तरह मिमिक करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम लोग के पास में कौन कौन से टेक्नोलॉजीज का हम लोग यूज कर सकते हैं। मशीन बिकम इंटेलिजेंस विद दीज डोमेन एंड ब्रांचेस ऑफ एआई। मींस यहाँ पर इस इन पांचों डोमेन्स ऑफ एआई को हम लोग जब यूज करेंगे या पांचों टेक्नोलॉजीज का यूज करेंगे, एआई के ही सारे टेक्नोलॉजीज है हमारे पांचों जो है वो, इन पांचों का यूज जब करेंगे तब जाके हमारा मशीन जो है वो इंटेलिजेंट बनेगा। अगर हम लोग कोई भी एक टेक्नोलॉजी को या एक को स्किप कर देते हैं, मीन्स अगर हम लोग डीप लर्निंग को स्किप कर देते हैं या हम लोग सीवी को स्किप कर देते हैं, तो हमारा जो मशीन रहेगा वो हमारा इंटेलिजेंट नहीं बनेगा। और इसमें मशीन को इंटेलिजेंट बनाने के लिए हम लोग के पास में क्या क्या है, मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग, ANN दैट इज आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क, NLP नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग एंड CV दैट इज कंप्यूटर विजन। जैसे कि ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, जैसे ग्रो करते जाते हैं वो अपने आप को डेवलप करते जाते हैं। मीन्स अपने कॉग्निटिव माइंड को, मतलब अपने कॉग्निशन को वो डेवलप करते जाते हैं। जैसे ही जितना हमारा एज रहता है, मीन्स जितने बड़े हम लोग होते जाते हैं, उतना ज़्यादा हमारे पास में एक्सपीरियंस आते जाता है। ऑन द सेम वे जब हम लोग मशीन को कोई भी डेटा या कोई भी इंफॉर्मेशन देते हैं, तो मशीन जितना ज़्यादा ट्रेनिंग लेगा, जितना ज़्यादा ट्रेन होगा मशीन, उतना ज़्यादा वो सीखेगा। उसी को ही हम लोग बोलते हैं मशीन अंडरगो द फेस ऑफ ट्रेनिंग, वैलिडेशन एंड देन टेस्टिंग विद डेटा एंड आउटपुट इवेल्युएशन इन एवरी फेस। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, जितना जैसे ही हमारा फेस खत्म होते जाता है, हम लोग देखेंगे इस चीज़ को आर्टिफिशियल मीन्स इन सेकंड यूनिट दैट इज एआई प्रोजेक्ट साइकिल। वहाँ पर हम लोग ये देखेंगे कि हम लोग कैसे एआई मशीन को ट्रेन करते हैं, कितने टाइप का कितने डेटा होते हैं हमारे पास में, क्या होता है ट्रेनिंग डेटा, क्या होता है टेस्टिंग डेटा। तो यहाँ पर ये पाँचों को जब मिलाते हैं हम लोग, तो क्या बनता है हमारा मशीन इंटेलिजेंट बनता है। किन पाँचों को, मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग, ANN, NLP एंड CV। मशीन लर्निंग क्या होता है, मशीन लर्निंग इज अ सब डोमेन ऑफ AI। सब डोमेन ऑफ AI का मतलब ये होता है,
जब हम लोग वेन डायग्राम बनाते हैं एआई का, ये जो लेयर है हमारा वो कहलाता है हमारा एआई, दैट इज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल के अंदर जो आता है वेन डायग्राम, ये आता है हमारा मशीन लर्निंग, दैट इज सब डोमेन ऑफ एआई। मशीन लर्निंग के अंदर जो आता है ये वाला जो डायग्राम आता है वो हमारा आता है डीप लर्निंग का, दैट इज सब डोमेन ऑफ एमएल, दैट इज मशीन लर्निंग। और डीप लर्निंग के अंदर में आता है हमारा एएनएन, दैट इज आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क। ये हमारा वेन डायग्राम ऑफ एआई है, मींस बेसिक डायग्राम ऑफ एआई है। एआई के अंदर आता है हमारा मशीन लर्निंग, मशीन लर्निंग के अंदर आता है हमारा डीप लर्निंग, डीप लर्निंग के अंदर आता है हमारा एएनएन। एएनएन और डीप लर्निंग ये दोनों क्या होते हैं हमारे, एक साथ वर्क करते हैं। मीन्स हम लोग ये बोल सकते हैं कि विदाउट डीप लर्निंग एएनएन कैन नॉट सर्वाइव, एंड विदाउट एएनएन डीप लर्निंग कैन नॉट सर्वाइव, हम लोग ये बोल सकते हैं। आगे हम लोग देखेंगे इसको डिटेल में। मशीन लर्निंग क्या है हमारा, मशीन लर्निंग इज अ सब डोमेन ऑफ एआई दैट फोकस ऑन डेवलपिंग सिस्टम दैट लर्न और इम्प्रूव परफॉर्मेंस बेस्ड ऑन द डेटा सेव्ड इन इट। मशीन लर्निंग अगर हम लोग ये बोले कि मशीन लर्निंग को हम लोग को पहले ट्रेन करना पड़ता है, मीन्स हम लोग को उसको उसके अंदर डेटा को सेव करना पड़ता है। जैसे ही हम लोग अपने डेटा को सेव कर देते हैं उसके अंदर, मीन्स कोई भी इंफॉर्मेशन को उसके अंदर सेव कर देते हैं, तो वो जो भी डिसीजन लेगा ऑन द बेसिस ऑफ पास्ट एक्सपीरियंस, ऑन द बेसिस ऑफ डेटा सेव्ड इन द मशीन, वो उसके बेसिस में वो क्या करेगा, अपना डिसीजन को लेगा वो। मशीन लर्निंग इज ऑल्सो नोन एज डेटा ड्रिवन टेक्नोलॉजी, मीन्स जैसा हम लोग उसके अंदर डेटा सेव करेंगे मशीन लर्निंग के अंदर, वैसा ही वो क्या करेगा, डिसीजन को बिल्ड करेगा, मीन्स वैसे ही वो डिसीजन को बनाएगा। यहाँ पर हम लोग ये बोल सकते हैं कि मशीन लर्निंग कैन लर्न इटसेल्फ फ्रॉम पास्ट डेटा एंड ऑटोमेटिकली इम्प्रूव। जैसे जैसे उसके पास में डेटा आते जाता है वैसा वैसा वो लर्न करते जाता है, और उसी के अकॉर्डिंग वो क्या करता है, जो डेटा उसके पास में सेव रहता है उसी के अकॉर्डिंग वो कोई भी डिसीजन को बनाता, कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। मीन्स हम लोग वन लाइन में अगर बोले तो मशीन लर्निंग क्या है, मशीन लर्निंग इज अ सब डोमेन ऑफ एआई। सब डोमेन ऑफ एआई मीन्स एआई के जस्ट बाद हमारा, जैसे ही हम लोग वेन डायग्राम देखते हैं तो एआई के जस्ट बाद हमारा क्या आता है, मशीन लर्निंग आता है। इसी कारण हम लोग उसको बोलते हैं सब डोमेन ऑफ एआई दैट फोकस ऑन डेवलपमेंट ऑफ सिस्टम। वो क्या करता है, डेवलपमेंट ऑफ सिस्टम में ज़्यादा फोकस करता है। हम लोग एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि मशीन लर्निंग होता क्या है। जैसे यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर ह्यूमन बींग जो है वो मशीन के अंदर डेटा फीड कर रहा है, मीन्स यहाँ पर इंफॉर्मेशन सेव कर रहा है, और उसको ये बता रहा है इस इमेज को देखे या इस ऑब्जेक्ट को देखे कि हाँ ये जो है वो हमारा एप्पल है। सेम जब उसके पास में कोई क्वेश्चन आएगा, मीन्स यहाँ पर हम लोगों ने ये सिखा दिया कि हाँ ये एप्पल है, ये एप्पल है। अब जैसे ही हम लोगों ने उसको क्वेश्चन किया कि आइडेंटिफाई द इमेज, तो ये एप्पल, ये जो ऑब्जेक्ट को वो अपने डेटा में देखेगा, जाके वो अपने डेटा को विजुअलाइज करेगा और ये फाइंड आउट करेगा कि हाँ ये एप्पल है हमारा, तो ये कहलाता है हमारा मशीन लर्निंग, या ह्यूमन बीइंग ने उसके अंदर इंफॉर्मेशन को सेव करवा दिया। अब जैसे ही हम लोगों ने उसको नेक्स्ट क्वेश्चन किया, मीन्स ये सब क्या कहलाएगा, हमारा ट्रेनिंग डेटा कहलाएगा। जैसे ही हमने उससे क्वेश्चन किया कि आइडेंटिफाई द इमेज, मतलब हमने उसको एक और इमेज दिया या एक और ऑब्जेक्ट दिया जो थोड़ा सा डिफरेंट था प्रीवियस ऑब्जेक्ट से, तो उसने क्या किया, अपने प्रीवियस इंफॉर्मेशन को देखा, अपने प्रीवियस नॉलेज को देखा, जो नॉलेज उसके अंदर सेव था, और उसने क्या किया, प्रेडिक्ट किया उस ऑब्जेक्ट के नेम को। वो कहलाता है हमारा मशीन लर्निंग। सेकेंड आते हैं हम लोग डीप लर्निंग में। डीप लर्निंग क्या होता है यहाँ पर, डीप लर्निंग इज सब डोमेन ऑफ ML। डीप लर्निंग सब डोमेन ऑफ ML है, मीन्स ये ML के अंदर आता है हमारा पर, हमारा डीप लर्निंग जो है वो। डीप लर्निंग इज सब डोमेन ऑफ मशीन लर्निंग। जो डीप लर्निंग है वो बेस्ड है किसके, किससे बेस्ड है, ANN से। तो डीप लर्निंग क्या करता है, उसको डिटेल में जाके स्टडी करता है, और डीप लर्निंग यूटिलाइज करता है हमारे स्ट्रक्चर्ड एंड अनस्ट्रक्चर्ड डेटा को। स्ट्रक्चर्ड का मतलब होता है हम लोग ऐसा इंफॉर्मेशन जिसको हम लोग टेबलर फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, मीन्स इन द फॉर्म ऑफ टेबल हम लोग जिसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं उसको हम लोग स्ट्रक्चर्ड डेटा बोलते हैं, जिसको हम लोग टेबलर फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। मीन्स एग्जाम्पल अगर हम लोग यहाँ पर लें तो स्ट्रक्चर्ड डेटा का एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं हमारे अटेंडेंस रजिस्टर जो है, जो हमारा मार्कशीट जो आता है स्कूल में, मार्कशीट जो क्रिएट करते हैं स्कूल में, जो हमारा टाइम टेबल रहता है, वो सब हमारा क्या है, स्ट्रक्चर्ड डेटा है। अनस्ट्रक्चर्ड डेटा क्या है, जो हम लोग पोस्ट करते हैं हमारे सोशल मीडिया में, हम लोग जो इमेजेस पोस्ट करते हैं, हम लोग जो मल्टीमीडिया पोस्ट करते हैं,
हम लोग जो ऑडियो पोस्ट करते हैं वो सब क्या आता है, किस में आता है, अनस्ट्रक्चर्ड डेटा में। डीएल इज अ की टेक्नोलॉजी बिहाइंड ड्राइवरलेस कार। डीप लर्निंग जो है वो की टेक्नोलॉजी है हमारा ड्राइवरलेस कार के बिहाइंड में। मींस अगर ड्राइवरलेस कार हम लोग का बना है, मींस ऑटोमेशन कार बना है अगर हमारा, या ऑटो ड्राइविंग कार बना है, तो उसके पीछे में हमारे पास में जो मेन कॉन्सेप्ट है वो क्या है, हमारा डीप लर्निंग का कॉन्सेप्ट। इसको हम लोग एक स्टडी एक एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, डीप लर्निंग को इतना इमेज दे दिया, ट्री का इमेज दे दिया, और उसको ये बोला कि स्टडी द इमेज। उसने क्या किया, इसके फीचर्स को, इसके एक्सट्रैक्शन को, और डीप लर्निंग क्या करता है यहाँ पर, हर एक इमेज को लेयर वाइज लेयर उसको एक्सट्रैक्ट कर लेता है, उसके बाद में स्टडी करता है। लेयर वाइज लेयर मीन्स जितने लेयर्स में वो एक्सट्रैक्ट करेगा वो इमेज को, या जो भी इंफॉर्मेशन हम लोगों ने उसको दिया है, उतने लेयर्स में वो क्या करेगा, उसको एक्सट्रैक्ट कर लेगा। मीन्स हर लेयर में कुछ ना कुछ डिफरेंट इन्फॉर्मेशन रहेगा उसके पास में, और जैसे ही वो इन्फॉर्मेशन को स्टडी करेगा, मीन्स जैसे ही यहाँ पर क्या हुआ, हमारा जो इमेज था वो इमेज किस फॉर्म में रहता है, पिक्सल्स के फॉर्म में रहता है कंप्यूटर में, ठीक है। तो इमेजेस को क्या किया उसने, अलग अलग लेयर्स में उसको डिवाइड कर लिया। अलग अलग लेयर्स में जैसे ही उसने डिवाइड किया, उसको उसने ये आइडेंटिफाई किया कि हाँ ये जो ग्रीन कलर का है वो क्या है, हमारा लीव है, ये जो ब्राउन कलर का है वो क्या है, हमारा ब्रांच है। ऐसे क्या किया उसने, अलग अलग लेयर्स में उसको डिवाइड कर लिया, उसके बाद में स्टडी किया। ये कहलाता है हमारा डीप लर्निंग। मींस उसको क्लासिफाई किया, जो भी इमेजेस या जो भी इंफॉर्मेशन हम लोगों ने दिया था उसको क्लासिफाई किया, उसके बाद में उसने स्टडी किया। और उसके बाद में जब हम लोग उससे क्वेश्चन करेंगे, या जो जो जब भी प्रेडिक्शन करेगा वो, या जब भी रिजल्ट जनरेट करेगा, किसके बेसिस में करेगा, जो इन्फॉर्मेशन विच इज सेव्ड इन द मेमोरी, जो इन्फॉर्मेशन उसके पास में सेव है, प्रेडिक्ट करेगा रिजल्ट को कि हाँ ये जो इमेज है वो हमारे ट्री का है, ठीक है। ये कहलाता है हमारा डीप लर्निंग। इन सिंगल लाइन अगर हम लोग ये बोलना चाहे कि व्हाट इज डीप लर्निंग, तो डीप लर्निंग इज सब डोमेन ऑफ मशीन लर्निंग एंड डीप लर्निंग इज बेस्ड ऑन एएनएन। डीप लर्निंग क्या करता है, डिवाइड कर देता है जो भी इंफॉर्मेशन या जो भी डेटा हम लोग उसको देते हैं एज अ ट्रेनिंग डेटा, उसको वो डिवाइड कर देता है लेयर्स बाय लेयर्स में, और लेयर्स बाय लेयर्स में डिवाइड करने के बाद में वो स्टडी करता है, या उसको उसको वो एनालाइज करता है फॉर फर्दर सॉल्यूशन। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, दैट इज आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क। आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क मीन्स, न्यूरल मीन्स क्या होता है यहाँ पर, जैसा हमारे माइंड में क्या है, न्यूरॉन्स है। न्यूरॉन्स क्या काम करते हैं, हमारे पूरे बॉडी में क्या है, न्यूरॉन्स है। न्यूरॉन्स पास करता है इन्फॉर्मेशन को टू स्पाइनल कॉर्ड, और स्पाइनल कॉर्ड से कहा जाता है हमारे माइंड में जाता है फॉर फर्दर प्रोसेसिंग। यही सेम चीज को जब हम लोग सिमुलेट करते हैं किसके अंदर, मशीन के अंदर, तो वो कहलाता है हमारा आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क। अब ये जो आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क है वो किसका सब डोमेन है, वो सब डोमेन है किसका, डीएल का। एआई आया, एआई के बाद में हमारा एमएल आया, एमएल के बाद में हमारा डीएल आया, डीएल के बाद में हमारा एएनएन आएगा। मींस एएनएन किसका सब डोमेन है, डीएल का सब डोमेन है। और एएनएन इज हार्ट ऑफ डीप लर्निंग एल्गोरिदम। एएनएन के बेस में ही हम लोग डीप लर्निंग कर सकते हैं, या हम लोग ये बोल सकते हैं कि एएनएन एंड डीप लर्निंग आर बोथ डिपेंडेंट ऑन ईच अदर, दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है हमारे। आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क इज यूजुअली कंप्यूटेशनल नेटवर्क बेस्ड ऑन बायोलॉजिकल न्यूरल नेटवर्क दैट कंस्ट्रक्ट द स्ट्रक्चर ऑफ अ ह्यूमन ब्रेन। यहाँ पर जैसे ही ह्यूमन ब्रेन है हमारा, वैसे ही क्या करता है, ये एक स्ट्रक्चर क्रिएट करता है आर्टिफिशियली, मींस विद द हेल्प ऑफ सर्किट, विद द हेल्प ऑफ बोर्ड्स, विद द हेल्प ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, उसके हेल्प से हम लोग क्या करता है यहाँ पर, ह्यूमन माइंड का सिमुलेशन क्रिएट कर देता है। वही चीज को हम लोग बोलते हैं आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क। इसको हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे, ये पूरा का पूरा यूनिट है हमारे। उसके बाद में आता है हमारा नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, एनएलपी। क्या है हमारा एनएलपी, जो है वो ब्रांच ऑफ एआई है, वो सब डोमेन नहीं है, वो ना ही कुछ है, वो हमारा ब्रांच ऑफ एआई है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। नेचुरल लैंग्वेज का मतलब ये होता है कि ऐसा लैंग्वेज जिसके हेल्प से हम लोग कंप्यूटर के साथ में कम्युनिकेशन करते हैं, इंग्लिश, हिंदी, ये सब क्या है हमारा नेचुरल लैंग्वेज है। बाय डिफॉल्ट नेचुरल लैंग्वेज इन एआई मशीन और इन एआई एप्लीकेशन और इन गूगल असिस्टेंट और वर्चुअल असिस्टेंट, बाय डिफॉल्ट लैंग्वेज क्या होता है हमारा, इंग्लिश होता है। मींस इट इज अ ब्रांच ऑफ एआई दैट टीचेस अ मशीन टू रीड, अंडरस्टैंड एंड इंटरप्रेट अ नेचुरल लैंग्वेज एंड प्रोवाइड रिस्पांस इन नेचुरल लैंग्वेज। अगर हम लोग गूगल असिस्टेंट या सीरी को हम लोग कोई भी कमांड देते हैं विद द हेल्प ऑफ एनएलपी, मींस हम लोग ये बोलते हैं कि हे गूगल असिस्टेंट, हे सीरी, प्लीज प्ले सो एंड सो सॉन्ग, तो ये जो हम लोगों ने कमांड दिया वो क्या है, हम लोग का नेचुरल लैंग्वेज में है। तो नेचुरल लैंग्वेज को वो क्या करेगा, प्रोसेस करेगा। प्रोसेस करेगा मतलब मीन्स उसको वो क्या करेगा, आइडेंटिफाई करेगा कि हाँ वो कमांड किस बारे में है। आइडेंटिफाई करने के बाद में उसको प्रोसेस करेगा, उसको प्रोसेस करने के बाद में विद द हेल्प ऑफ सेम लैंग्वेज, मीन्स जिस लैंग्वेज में मैंने उसको कमांड दिया था उसी लैंग्वेज में वो क्या करेगा, रिस्पॉन्स करेगा। उसको कहते हैं हम लोग नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। और ये जो एनएलपी है उसका बेस्ट एग्जाम्पल है हम लोग का स्पैम फिल्टर। स्पैम फिल्टर में क्या होता है, यहाँ पर कुछ कुछ कीवर्ड्स रहते हैं, जैसे कि हमारा
हो गया यू वॉन अ प्राइज, ठीक है। उसके बाद में हमारा ये बोल देता है फ्री कूपन, फ्री गिफ्ट वाउचर्स। इसके हेल्प से क्या करता है, स्पैम को फिल्टर कर देता है। मीन्स जो भी ईमेल आता है हमारा उसको क्या कर देता है वो। सेकंड एग्जांपल है हमारा रियल लाइफ में जो हम लोग यूज करते हैं, टेक्स्ट टू स्पीच। जैसे अगर हम लोग को कोई भी वर्ड को प्रोनंशिएट करना है, मीन्स हम लोग नहीं जानते उसको प्रोनंशिएट करना, तो हम लोग क्या करते हैं, टेक्स्ट लिखते हैं और उसके गूगल का आइकन को प्रेस करके हम लोग क्या कर देते हैं, उसको हम लोग प्ले कर देते हैं। मीन्स हम लोग क्या कर रहे हैं, टेक्स्ट को हम लोगों ने टाइप किया या हम लोगों ने फाइंड आउट किया और उसको हम लोग ऑडियो के फॉर्म में, चाहे वो हिंदी हो चाहे वो इंग्लिश हो, उसके फॉर्म में हम लोग उसको जनरेट कर रहे हैं। दैट इज नोन एज नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, सीवी। दैट इज कंप्यूटर विजन। कंप्यूटर विजन क्या है हमारा, कंप्यूटर को ऐसा एबिलिटी प्रोवाइड करना या ऐसा उसको प्रॉपर्टी प्रोवाइड करना। कंप्यूटर विजन इज अ फील्ड ऑफ कंप्यूटर साइंस दैट फोकस ऑन इनेबलिंग कंप्यूटर टू आइडेंटिफाई एंड अंडरस्टैंड ऑब्जेक्ट। अंडरस्टैंड मतलब वो सीख सकते, जैसे हम लोग का ऑटोमेशन ऑटोमेटिक लाइसेंस प्लेट रिकॉग्निशन रहता है, वो बेस्ड रहता है हम लोग का डीप लर्निंग के ऊपर। लेकिन डीप लर्निंग के साथ साथ हम लोग का कोड करता है क्या, सीवी। उसके बाद में अगर हम लोग कोई भी चीज को अगर हम लोग आइडेंटिफाई करना चाहते हैं, मीन्स कलर्स को अगर आइडेंटिफाई करना है हमारे सिग्नल्स में, तो उसको हम लोग विद द हेल्प ऑफ सीवी क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं। मीन्स कंप्यूटर विजन को हम लोग सिंगल लाइन में ये बोल सकते हैं कि कंप्यूटर को ऐसा एबिलिटी प्रोवाइड करना या ऐसा प्रॉपर्टी प्रोवाइड करना कि वो विजन करके, वो देख के, वो अपने से चीजों को सीख सके, जैसा ह्यूमन बीइंग करता है। उसके एनवायरनमेंट में जो भी चलता है, चाहे वो अच्छा हो चाहे वो बुरा हो, उसको वो देख के वो सीख जाता है। वो सेम काम करता है हमारा सीवी भी। तो यहाँ पर हमारा क्या हुआ, यहाँ पर हमारा फर्स्ट सेशन खत्म होता है, दैट इज फंडामेंटल कॉन्सेप्ट ऑफ एआई। तो हम लोगों ने यहाँ पर ये देखा पहले तो कि व्हाट इज एआई, फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा कि व्हाट इज इंटेलिजेंस, उसके बाद में हम लोगों ने देखा कि हाउ मेनी टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस आर देयर इन ह्यूमन बींग। उसको इंट्रोड्यूस किया गया था हार्वर्ड गार्डनर के थ्रू इन 1983, और हार्वर्ड गार्डनर कौन थे, अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट, ठीक है। नाइन टाइप ऑफ इंटेलिजेंस को उन्होंने इंट्रोड्यूस किया गया, उसके एग्जांपल्स को देखे हमने। उसके बाद में हम लोगों ने देखा व्हाट इज डिसीजन मेकिंग, डिसीजन मेकिंग क्या होता है हमारा। उसके बाद में हम लोगों ने देखा हाउ मशीन कैन बिकम इंटेलिजेंट, मशीन कैसे इंटेलिजेंट बनता है हमारा। पांच जो हमारा सब डोमेन डोमेन्स ऑफ एआई है, जो है हमारा मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग, एएनएन, सीवी और एनएल। सीवी और एनएलपी जो है वो हमारा सब डोमेन ऑफ एआई नहीं है, वो ब्रांच ऑफ एआई है। सो लेट अस स्टार्ट अवर सेशन टू, दैट इज डोमेन्स ऑफ एआई एंड टेक्नोलॉजी। सो यहाँ पर हम लोग पहले ये देखेंगे कि एआई टेक्नोलॉजीज क्या क्या होते हैं, उसके बाद में हम लोग देखेंगे कि व्हाट आर द डोमेन्स ऑफ एआई। दिस इज सेशन टू ऑफ यूनिट वन। तो यहाँ पर एआई टेक्नोलॉजीज क्या होते हैं, मशीन लर्निंग। मशीन लर्निंग हम लोगों ने अभी सेशन वन में भी देखा था कि व्हाट इज मशीन लर्निंग, मशीन लर्निंग इज सब डोमेन ऑफ एआई। और हम लोगों ने क्या देखा था, वेन डायग्राम भी देखा था, किसका, एआई का। तो यहाँ पर मशीन लर्निंग क्या करता है, ऑन द बेसिस ऑफ पास्ट एक्सपीरियंस और ऑन द बेसिस ऑफ डेटा सेव्ड इन इट्स मेमोरी, वो क्या करता है, डिसीजन को क्रिएट करता है या प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, या हम लोग के या हम लोग ये बोल सकते हैं कि वो क्या करता है, सॉल्यूशन को प्रेडिक्ट करता है। और मशीन लर्निंग क्या है हमारा, डेटा ड्रिवन टेक्नोलॉजी है। मींस वो क्या है हमारा, हम लोग क्या बोल सकते हैं, जैसा डेटा हमारे पास में वहां पर अवेलेबल रहेगा, मींस मशीन लर्निंग के अंदर, वैसा वो परफॉर्म करेगा। सेकेंड क्या है हमारा, डीप लर्निंग। डीप लर्निंग इज सब डोमेन ऑफ मशीन लर्निंग, इसको भी हम लोगों ने अभी सेशन वन में देखा था। डीप लर्निंग क्लासिफाई करता है इमेजेस को या इंफॉर्मेशन को इन डिफरेंट लेयर, मींस वो लेयर्स बाय लेयर्स में क्लासिफाई करके इंफॉर्मेशन को स्टडी करता है या एनालाइज करता है। और डीप लर्निंग इज बेस्ड ऑन एएनएन एंड एएनएन इज कम्प्लीटली डिपेंडेंट ऑन डीप लर्निंग, मींस बोथ आर डिपेंडेंट ऑन ईच अदर, हम लोग ये बोल सकते हैं। अब ये क्या है हमारा, ये दोनों जो था वो हमारा टेक्नोलॉजीज ऑफ एआई था, क्या, डीप लर्निंग और मशीन लर्निंग। अब हम लोग ये देख रहे हैं व्हाट आर द डोमेन्स ऑफ एआई। डोमेन्स ऑफ एआई मींस व्हाट आर द मेन इंपॉर्टेंट डोमेन्स ऑफ एआई। पहला है हमारा रॉ डेटा, दैट इज डेटा साइंस। सेकंड है हमारा कंप्यूटर विजन, दैट इज सीवी। एंड थर्ड इज नोन एज एनएलपी, दैट इज नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। अब हम लोग इसको इंडिविजुअली देखते हैं कि ये रॉ डेटा, डेटा साइंस, सीवी, एनएलपी होता क्या है। और दीज थ्री आर नोन एज डोमेन्स ऑफ एआई। रॉ डेटा क्या होता है, जो भी डेटा हम लोग एआई मशीन को देते हैं या जो भी इंफॉर्मेशन हम लोग एआई मशीन को देते हैं। अब डेटा साइंस क्या कहलाता है, डेटा साइंस इज रिलेटेड टू डेटा माइनिंग, मशीन लर्निंग एंड बिग डेटा। डेटा साइंस क्या होता है, स्टडी ऑफ डेटा इज नोन एज डेटा साइंस। जैसे हम लोग डेटा को स्टडी करते हैं, उसको एनालाइज करते हैं, वो क्या कहलाता है हमारा, डेटा साइंस कहलाता है। अब डेटा साइंस के अंदर हमारा
तीन सब पार्ट आते हैं जिसमें हम लोग बोलते हैं डेटा माइनिंग। डेटा माइनिंग में यहाँ पर क्या करते हैं, हम लोग रॉ डेटा में से यूजफुल डेटा को एक्सट्रैक्ट करते हैं। मींस हम लोग रॉ डेटा जो रहता है हमारे पास में, जो अवेलेबल डेटा रहता है, रॉ डेटा रहता है, उसमें से हम लोग उसको स्टडी करके, उसको एनालाइज करके हम लोग क्या करते हैं, उसमें से यूजफुल इंफॉर्मेशन को फाइंड आउट करते हैं। दैट इज नोन एज डेटा माइनिंग। एंड सेकेंड वन इज ML, मशीन लर्निंग। मशीन लर्निंग क्या करता है, अपने पास्ट एक्सपीरियंस के बेसिस में वो रिजल्ट को प्रेडिक्ट करता है। और थर्ड वन इज बिग डेटा। बिग डेटा को एनालाइज, बिग डेटा मीन्स बहुत सारा डेटा, ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा विच कैनॉट बी मेजर्ड और जो कंटिन्यूसली इंक्रीज होते जा रहा है। और ये जो बिग डेटा है वो कहाँ से आता है हमारे पास में, ऑनलाइन। मीन्स जो भी हम लोग सोशल मीडिया ऐप यूज करते हैं, जो भी हम लोग इंटरनेट यूज करते हैं, वहां से हमारा आता है बिग डेटा। बिग डेटा जैसे कि हमारा नाम ही डिफाइन कर रहा है, डेटा क्या है, बहुत बड़े साइज में, वो क्या कहलाता है हमारा, बिग डेटा। ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा विच इज कंसिस्टेंटली इंक्रीजिंग, मतलब वो लगातार इंक्रीज हो रहा है, लगातार आ रहा है डेटा, वो कहलाता है हमारा बिग डेटा। एंड एक बात और, यहाँ पर जो बिग डेटा को एनालाइज करते हैं वो हम लोग AI के ही हेल्प से बस एनालाइज कर सकते, और कोई ऐसा टेक्नोलॉजी नहीं है जिसकी हेल्प से हम लोग बिग डेटा को एनालाइज कर सकते या बिग डेटा को स्टडी कर सकते। मीन्स वी कैन से AI इज द ओनली टेक्नोलॉजी विच इज यूज टू एनालाइज बिग डेटा। कंप्यूटर विजन में हम लोगों ने देखा था कि कंप्यूटर को ऐसा एबिलिटी प्रोवाइड करना या ऐसा फीचर प्रोवाइड करना जो वो विजन करके, वो देख के सीख सके। रिफर टू अ ट्रेनिंग ऑफ अ कंप्यूटर टू हैव अ विजन समवट लाइक ह्यूमन। जैसा ह्यूमन क्या करता है, जो भी अपने आसपास देखता है उसको वो लर्न कर लेता है, वही सेम चीज जब हम लोग कंप्यूटर को एबिलिटी प्रोवाइड करते हैं कि वो आसपास जो भी है उसको वो देख के सीख सके, वो कहलाता है हमारा कंप्यूटर विजन। उसके बाद में नेक्स्ट क्या है हमारा, NLP, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग क्या करता है, यहाँ पर जो भी हम लोग कमांड देते हैं विद द हेल्प ऑफ वर्बली और विद द हेल्प ऑफ टेक्स्ट, वो क्या करता है, उसको पहले समझता है कि बोलना क्या चाह रहा है या उसका इंस्ट्रक्शन क्या है, उसका कमांड क्या है, उसके बाद में वो क्या करता है, उसको प्रोसेस करता है। वही सेम चीज कहलाता है हमारा NLP, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। इट इज अ ब्रांच ऑफ AI दैट टीचेस अ मशीन टू रीड, अंडरस्टैंड एंड इंटरप्रेट नेचुरल लैंग्वेज एंड प्रोवाइड रिस्पॉन्स इन नेचुरल लैंग्वेज। जो भी हम लोगों ने उसको कमांड दिया या जो भी हम लोगों ने उसको इंस्ट्रक्शन दिया, उसको वो क्या करेगा, इंटरप्रेट करेगा। और बाय डिफॉल्ट नेचुरल लैंग्वेज क्या होता है, हमारा इंग्लिश होता है। इट डील्स विद इंटरेक्शन बिटवीन कंप्यूटर एंड ह्यूमन इन नेचुरल। यहाँ पर जैसे हम लोग अलेक्सा हो गया, सीरी हो गया, गूगल असिस्टेंट हो गया, वर्चुअल असिस्टेंट जितने भी है, वो सब क्या कहलाते हैं हमारे, वो सब किसके बेसिस में वर्क करते हैं, NLP के बेसिस में वर्क करते हैं। मीन जब तक कि हम लोग उसको कमांड नहीं देंगे, हम लोग ये नहीं बोलेंगे कि है सीरी, है अलेक्सा, है कॉर्टेना, है गूगल असिस्टेंट, तब तक कि वो क्या नहीं होगा, एक्टिवेट नहीं होगा। और वो एक्टिवेट नहीं होगा तो वो ये नहीं समझ पाएगा कि ये कमांड किसके लिए है। तो ये जो हम लोग कमांड देते हैं वो क्या रहता है, हमारा नेचुरल लैंग्वेज रहता है। और जिस लैंग्वेज में हम लोग कमांड दे रहे हैं उसी लैंग्वेज में ही रिस्पॉन्स जब करता है हमारा वर्चुअल असिस्टेंट हो गया या हमारा जो भी मशीन हो गया, या हमारा AI मशीन हो गया, वो कहलाता है हमारा नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग। यहाँ पर दो सब कैटेगरी है हमारे नेचुरल लैंग्वेज के। नेचुरल लैंग्वेज पहले समझता है, मींस वो अंडरस्टूड होता है, अंडरस्टैंडिंग होता है नेचुरल लैंग्वेज। नेचुरल लैंग्वेज मतलब वो समझता है, जैसे मैंने उसको कमांड दिया, हे अलेक्सा, हे कॉर्टेना, प्लीज प्रोवाइड मी डेटा अबाउट अर्थ। ये मैंने उसको क्या किया, कमांड दिया, उसको मैंने क्या किया, इंस्ट्रक्शन दिया। अब ये इंस्ट्रक्शन को क्या करेगा, जो वर्चुअल असिस्टेंट रहेगा या जो भी हमारा AI मशीन या एप्लीकेशन रहेगा उसको पहले समझेगा। सेकंड क्या है हमारा, नेचुरल लैंग्वेज जनरेशन। जैसे ही उसने समझ गया कि ये जो कमांड है वो इस पर्पस के लिए है, इसका आंसर मेरे पास अवेलेबल है, तो वो उसको जनरेट करता है, वो कहलाता है हमारा नेचुरल लैंग्वेज जनरेशन। जनरेट किस फॉर्म में करेगा, अगर टेक्स्ट के फॉर्म में हमने उसको कमांड दिया तो टेक्स्ट के फॉर्म में करेगा, अगर हमने ऑडियो के फॉर्म में दिया है तो वो ऑडियो के फॉर्म में हमारा जनरेट करेगा। यहाँ पर हमारा सेशन 2 खत्म होता है ऑफ यूनिट 1, दैट इज AI एप्लीकेशन एंड डोमेन्स ऑफ AI। उसके बाद में हम लोग स्टार्ट करते हैं यहाँ पर सेशन 3। सेशन 3 में हम लोग यहाँ पर ये देखेंगे कि व्हाट आर द एप्लीकेशंस ऑफ AI, मींस रियल लाइफ में हम लोग AI को कहाँ कहाँ यूज कर। हालांकि हम लोग नोइंगली और अनोइंगली हम लोग डेली बेसिस में AI का यूज करते हैं, AI इन हेल्थ केयर। अब हेल्थ केयर में हमारा AI कैसा यूज होता है, AI पेशेंट्स को डायग्नोस करने के लिए यूज होता है। AI इन हेल्थ केयर हम लोग इस एग्जांपल से भी समझ सकते हैं कि हम लोग डेली बेसिस में किसी एक एप्लीकेशन से या किसी कोई एक हमारा वर्चुअल असिस्टेंट है उसको हम लोगों ने पूरा डेटा दे दिया, कि हम लोगों ने बता दिया कि हमारे बॉडी में ये प्रॉब्लम है, हमारे बॉडी में ये मेडिसिन हम लोग रेगुलर लेते हैं। तो जैसे ही वो AI मशीन या AI एप्लीकेशन आइडेंटिफाई करेगा कि हाँ मेरे जो पेशेंट के बॉडी में, ये प्रेडिक्शन करेगा, हम लोग ये बोल सकते हैं कि हाँ हमारे मीन्स आगे ये हो सकता है, ये प्रॉब्लम अरेज हो सकता है उसको बिकॉज ऑफ डाइट और बिकॉज ऑफ द डेली रूटीन ऑफ द पर्सन, उसके बेसिस में क्या करेगा, AI हमारा यूज होता है किसमें, हेल्थ केयर में। AI इन GPS, जैसे हम लोगों को कहीं भी जाना रहता है तो हम लोगों को नेविगेशन प्रोवाइड करता है AI, है ना।
मीन्स वहां पर बताता है कि हाँ यहाँ पर जो हमारा ट्रैफिक है वो कितना है, या एग्जैक्ट लोकेशन बता देता है विद द हेल्प ऑफ सैटेलाइट। तो ये सब क्या कहलाता है हमारा एआई इन जीपीएस। एआई इन गेमिंग, एआई इन गेमिंग क्या करता है यहाँ पर, हम लोग को एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है, मीन्स रियल लाइफ एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है, जैसे कि हम लोग सही में उस जगह में खेल रहे हैं वैसा एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है ऑन एआई। ये सब क्या है, एप्लीकेशंस ऑफ एआई है, मीन्स जहाँ पर रियली में हम लोग का एआई यूज होता है। उसके बाद में एआई इन एग्रीकल्चर, एआई इन एग्रीकल्चर हम लोग क्या करते हैं, एग्रीकल्चर जो फार्मर्स रहते हैं, जो बड़े बड़े फार्मर्स रहते हैं, उन लोग विद द हेल्प ऑफ एआई, विद द हेल्प ऑफ एप्लीकेशन फोटो कैप्चर करके क्या करते हैं, सेंड कर देते हैं डिजीज प्लांट का और डिजीज रिलीफ का। ऑटोमेटिक वो जो कैप्चर्ड फोटो रहता है वो क्या होता है, स्टडी होता है विद द हेल्प ऑफ एआई, और उनको वो सजेशन प्रोवाइड कर दिया जाता है कि हाँ ये जो डिजीज है उसके लिए ये पेस्टिसाइड्स हम लोग यूज कर सकते हैं। ये होता है हमारा एआई इन एग्रीकल्चर। एआई इन रोबोटिक्स, आपने देखा ही होगा सोफिया जो है, बहुत सारे ऐसे रोबोट्स हैं हमारे जो बेस्ड है हमारे एआई के ऊपर। और एआई इन ऑटोनोमस व्हीकल मीन्स सेल्फ ड्राइविंग कार, जो हमारा बेस्ड है, कम्प्लीटली बेस्ड है किसके ऊपर, एआई के ऊपर। नंबर ऑफ टेक्नोलॉजीज विच कम्स अंडर एआई आर यूज्ड इन सेल्फ ड्राइविंग कार। उसके बाद में क्या है, एआई इन चैटबोट। AI in chatbot means, यहाँ पर जैसे कि हम लोग चैटबोट का मतलब क्या होता है, चैटबोट यहाँ होता है एक ऐसा एनवायरमेंट प्रोवाइड करना या ऐसा वर्चुअल वर्चुअल एनवायरमेंट प्रोवाइड करना जहाँ पर एक पर्सन और एक ऑर्गेनाइजेशन रियल टाइम कन्वर्सेशन कर सके, वो कहलाता है हमारा चैटबोट। मीन्स चैटबोट इज अ कंप्यूटर प्रोग्राम दैट सिमुलेट द प्रोसेस ह्यूमन कन्वर्सेशन आइदर रिटन और स्पोकन allowing human to interact with digital device। यहाँ पर होता क्या है, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे recruitment bot, यहाँ पर कैसे हुआ, जैसे कोई भी कंपनी है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, वो 24/7 तो नहीं बैठ सकते कंप्यूटर के सामने, तो उन लोग क्या करते हैं, यहाँ पर एक chatbot प्रोवाइड कर देते हैं। देयर आर थ्री डिफरेंट chatbots, दैट इज मीन्स तीन chatbot होते हैं यहाँ पर, हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे बाद में इसमें। एक होता है हम लोग का scripted chatbot, एक होता है हम लोग का स्मार्ट चैटबोट, एक होता है हम लोग का हाइब्रिड चैटबोट। तो चैटबोट होता क्या है, एक ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना, ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना जहां पर ह्यूमन और ऑर्गेनाइजेशन या कोई कंपनी रियल टाइम कन्वर्सेशन कर सके डिजिटली, दैट इज नोन एज चैटबोट। ठीक है, जैसे कि हम लोग यूज करते हैं स्विगी हो गया, जोमेटो हो गया, ऐसे कंपनीज में हम लोग क्या करते हैं, जब भी हम लोग को ऑर्डर करना रहता है तो हम लोग चैटबोट का ही यूज करते हैं, दैट इज कॉल्ड चैटबोट। ये सब क्या है, हमारे एप्लीकेशंस ऑफ एआई है। AI in virtual assistant, Siri हो गया, Cortana हो गया, Google assistant हो गया, ये क्या है हमारा applications of AI है, means यहाँ पर हम लोग use करते हैं, completely based है ये पूरा AI के ऊपर। तो यहाँ पर हमारा खत्म होता है session 3 of unit 1, that is applications of AI। उसके बाद हम लोग start करते हैं, that is the last session of our unit 1, that is AI ethics। AI ethics यहाँ पर क्यों हम लोग स्टडी कर रहे हैं, ethics का मतलब क्या होता है, वो भी हम लोग स्टडी करेंगे। AI ethics के अंदर हम लोग के पास में दो सब टॉपिक्स हैं, ethical issues around AI, AI bias and AI access। अब हम लोग ये देखते हैं कि ethics होता क्या है। Ethics का मतलब होता है moral responsibility of anyone or anything that can impact other। Means ethics का मतलब हम लोग ये बोल सकते हैं कि moral responsibility of anyone। Ethics को जब हम लोग हिंदी में बोलते हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं उसूल। और ये जो moral values है वो person to person differ करता है। Means हम लोग ये नहीं बोल सकते कि अगर हम लोग एक room के अंदर में 10 लोग हैं, 10 लोग के ethics same है, हम लोग ये नहीं बोल सकते। अब आप लोग ये सोचोगे कि सर ये तो एथिक्स तो हमारा मोरल साइंस का टॉपिक है, उसको हम लोग एआई के सब्जेक्ट में क्यों पढ़ रहे हैं। तो एथिक्स जो है, जैसा हमारा एथिक्स रहेगा सेम वैसे ही हमारे एआई का भी एथिक्स रहेगा, है ना। हम लोग ये नहीं बोलते कि कोई भी गलत काम करना, मतलब चोरी करना, डकैती करना, किसी का मर्डर कर देना, ये कोई गलत काम नहीं है। और यही सेम चीज जब हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्रिएट करेंगे तो जैसा हमारा इंटेलिजेंस रहेगा, जैसा हमारा एथिक्स रहेगा, सेम वैसा ही ट्रांसफर होगा किसमें, हमारे मशीन में। तो यहाँ पर हम लोग, इस कारण से हम लोग का मेन इंपॉर्टेंट हो जाता है एआई एथिक्स। एथिक्स मीन्स द मोरल प्रिंसिपल दैट गवर्न अ पर्सन। मीन्स हम लोग ये बोलते हैं कि हाँ ये मेरा उसूल है कि हाँ मैं गलत काम नहीं करूंगा, तो ये कहलाता है हमारा एथिक्स। और एआई का एथिक्स क्या कहलाता है, एआई का एथिक्स डिपेंड करता है ऑन द डेवलपर ऑफ द एथिक्स। मीन्स जो डेवलप कर रहा है एआई को, या एआई मशीन को, या एआई के प्रोग्राम को, या एआई के टेक्नोलॉजी को, उसका एथिक्स ट्रांसफर होगा किसमें, एआई मशीन में, या एआई एप्लीकेशन में। इस कारण हम लोग क्या कर रहे हैं, एआई एथिक्स को हम लोग पढ़ रहे हैं। एथिकल इश्यूज क्या क्या है हमारे पास में एआई के बेसिस में, बायस एंड फेयरनेस। बायस का मतलब होता है भेदभाव करना, फेयरनेस का मतलब होता है सही डिसीजन लेना बिना कोई भी डिस्क्रिमिनेशन किए। अकाउंटेबिलिटी का मतलब होता है यहाँ पर कि हु विल बी द रिस्पॉन्सिबल इफ एआई विल बी रॉन्ग, एआई विल जनरेट रॉन्ग रिजल्ट। थर्ड है हमारा सेफ्टी।
कि हमारा एआई मशीन हमेशा सेफ रहना चाहिए, कोई भी लिविंग बीइंग को वो हर्ट नहीं करना चाहिए। ह्यूमन एआई इंटरेक्शन, ह्यूमन के साथ में जब एआई इंटरेक्ट करे तो इसका इंटेंशन सही हो। ट्रस्ट प्राइवेसी एंड कंट्रोल, ट्रस्ट प्राइवेसी एंड कंट्रोल का मतलब यहाँ पर ये यह होता है कि डेटा जो भी हम लोग सेव करेंगे एआई मशीन के अंदर वो ट्रस्टेड हो, कोई भी थर्ड पार्टी उसको एक्सेस ना कर सके, उसके प्राइवेसी को ब्रीच ना कर सके। ऑटोमेशन एंड इम्पैक्ट ओवर जॉब मीन्स एआई मशीन जो है वो हमारा ऑटोमेशन हो जाता है, वो इम्पैक्ट करेगा ही जॉब के ऊपर। तो ये सब चीज क्या है, हमारे मेजर एथिकल इश्यूज ऑफ एआई है, इसको हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं आगे। बायस एंड फेयरनेस, बायस का मतलब क्या होता है, भेदभाव करना, डूइंग डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ कलर, कास्ट, जेंडर और रिलीजन, उसके बेसिस में भेदभाव करने को बोलते हैं हम लोग बायस। अब एआई के अंदर बायस कैसे आएगा, अगर हम लोग उसको गलत डेटा दे रहे हैं, मींस मेल और फीमेल के कैंडिडेट्स हैं, कोई भी एक रिक्रूटमेंट कंपनी है या कोई भी एक रिक्रूटमेंट हमारा एआई डिवाइस है, अगर हमने उसको डेटा बस फीमेल का ही डेटा दे दिया, मेल का डेटा हमने दिया ही नहीं उसको, तो वो क्या कहलाएगा, हमारा बायस डेटा कहलाएगा। मींस हमने क्या किया, हम लोगों ने जानबूझ के एआई मशीन को ऐसा डेटा प्रोवाइड किया कि वो बायस करे, तो वो क्या कहलाएगा, हमारा बायस डेटा कहलाएगा। और यहाँ पर एआई मशीन क्या कर है, बायस नहीं करता, मतलब वो भेदभाव नहीं करता, वो प्रेडिक्ट करता है अगर उसके पास में डेटा हमारा सही रहा या हम जो डेटा उसको दे रहे हैं या जो भी इंफॉर्मेशन हम लोग दे रहे हैं विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन अगर रहा वो, विदाउट एनी फिल्टर रहा वो, तो क्या करेगा, सही रिजल्ट को प्रेडिक्ट करेगा। तो ये कहलाता है हमारा बायस एंड फेयरनेस डिसीजन। नाउ सेकंड वन इज अकाउंटेबिलिटी। एआई लर्न्स एंड इवॉल्व ओवर टाइम एंड डेट। एआई क्या करता है, अपने आप को इवॉल्व करता है विद टाइम एंड डेट एंड इंफॉर्मेशन ऑल्सो। जैसे उसके पास में इंफॉर्मेशन सेव होते जाता है विद टाइम एंड डेट, वो क्या करता है, अपने आप को इवॉल्व करता है, इवॉल्व मतलब विकसित करता है अपने आप को। अकाउंटेबिलिटी का मतलब यहाँ पर ये होता है, व्हाट इफ एन इवॉल्व एआई मशीन डेवलप्ड बाय यू मेक अ बिग मिस्टेक। मतलब जैसे कि हम लोग यहाँ पर बाजू में इमेज में देख सकते हैं कि सेल्फ ड्राइविंग जो कार है वो सेल्फ ड्राइविंग मोड में एक्टिवेट है, तो अगर ये जो कार है हमारा ऑटो ड्राइविंग मोड में जो है वो अगर एक्सीडेंट अराइज करता है, उसका अकाउंटेबिलिटी कौन होगा, उसका रिस्पॉन्सिबल कौन होगा, ये कहलाता है हमारा अकाउंटेबिलिटी। थर्ड वन इज ट्रांसपेरेंसी। इट मींस नथिंग शुड बी हिडन एंड एवरीथिंग दैट एआई परफॉर्म should be explainable. Transparency in AI refers to the ability to peer into the working of an AI model and understand how it reaches its decision. AI transparency is about clearly explaining the reason behind the output, making the decision-making process accessible and comprehensible. तो वही सेम, जब AI मशीन जब कोई भी रिजल्ट को प्रोड्यूस करता है या कोई भी सॉल्यूशन को प्रेडिक्ट करता है, तो उसके लिए वो ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए कि उसने उसके पीछे का जो मैकेनिज्म है वो कैसे उसको उसने डिसीजन को प्रोड्यूस किया, कैसे उसने डिसीजन को मेक किया कि हाँ यही रिजल्ट हो सकता, दैट इज नोन एज ट्रांसपेरेंसी। उसके बाद है हमारा सेफ्टी फर्स्ट। एआई मशीन जो है हमारा वो किसी भी लिविंग बींग को वो हर्ट नहीं करना चाहिए, है ना, सेफ्टी होना चाहिए। पहला मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है हमारा एआई मशीन या एआई एप्लीकेशन जो है वो सेफ होना चाहिए, मीन्स वो किसी भी तरीके से वो किसी भी लिविंग बींग को या किसी भी नॉन लिविंग बींग को भी वो हर्ट नहीं करना चाहिए। मीन्स एआई टेक्नोलॉजी एंड टूल प्रैक्टिस शुड बी इम्प्लीमेंटेड सच दैट दे कॉज नो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट हार्म टू डेटा एंड पीपल। और इवन जो डेटा उसमें सेव है वो भी हमारा सेफ रहना चाहिए, क्योंकि डेटा तो हमारा सेफ रहेगा ही, उसमें कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन सेफ रहेगा एआई मशीन में, तभी तो वो वर्क करेगा वो, तो वो हमारा सेफ रहना चाहिए। मीन कोई भी थर्ड पार्टी जो है या कोई भी हैकर है या कोई भी क्रैकर जो है वो उसको एक्सेस ना कर पाए, मीन जो भी अनोनमस पीपल है उसको वो एक्सेस ना कर पाए, दैट इज सेफ्टी। उसके बाद है हमारा ह्यूमन एआई इंटरेक्शन। ह्यूमन एआई इंटरेक्शन मतलब यहाँ पर क्या है, एआई टेक्नोलॉजी सच एज ह्यूमनॉइड रोबोट, जो सोफिया है, दैट सोफिया इज द फर्स्ट ह्यूमनॉइड हु गॉट सिटीजनशिप ऑफ सऊदी अरेबिया। एआई जब भी ह्यूमन के साथ में इंटरेक्ट करे, नोइंगली और अनलोइंगली, वो थ्रेटन नहीं करना चाहिए ह्यूमन को। तो ऐसे रोबोट्स या ऐसे ह्यूमनॉइड जो सेम एज ह्यूमन बींग दिखते हैं अपियरेंस वाइज, तो ऐसे जो ह्यूमनॉइड्स रहते हैं वो कभी भी ह्यूमन बींग को नोइंगली और अनोइंगली थ्रेटन ना करे, ना ही उसको वॉयलेट करे ह्यूमन के डिग्निटी को, वो कहलाता है हमारा ह्यूमन एआई इंटरेक्शन। सोफिया जो है वो फर्स्ट ह्यूमनॉइड है हु गॉट द सिटीजनशिप ऑफ सऊदी अरेबिया। सोफिया जो है वो फर्स्ट ह्यूमनॉइड है जिसको सिटीजनशिप मिला गया है सऊदी अरेबिया का।
नेक्स्ट है हमारा ट्रस्ट प्राइवेसी एंड कंट्रोल। ट्रस्ट प्राइवेसी एंड कंट्रोल, द डेटा और द इन्फॉर्मेशन टेकन बाय द एआई मशीन और एप्लीकेशन शुड नॉट बी यूज्ड बाय अनऑथराइज्ड यूजर और इट शुड नॉट बी यूज्ड फॉर इलीगल पर्पस। मीन जो भी डेटा और इन्फॉर्मेशन हम लोग एआई मशीन के अंदर सेव करते हैं या एआई एप्लीकेशन के अंदर सेव करते हैं, उसको कभी भी अनऑथराइज्ड यूजर जो है उसको एक्सेस न कर सके इलीगल पर्पस के लिए। मेन इंपॉर्टेंट अगर कुछ रहता है तो वो हमारा रहता है डेटा और इन्फॉर्मेशन। यहाँ पर एक नया टर्म आता है, यहाँ पर हम लोग नया टर्म फेस कर रहे हैं जिसको हम लोग बोलते हैं डीप फेक। डीप फेक का मतलब क्या होता है? इट इज अ टेक्नोलॉजी। डीप फेक का मतलब क्या होता है? इतना ज्यादा वो डेप्थ में फेक रहता है, हालांकि जो भी वीडियो या इमेजेस या ऑडियो या हमारे रिकॉर्डिंग्स जो है, साउंड रिकॉर्डिंग्स जो है, वो इतने डीप में जाके फेक बनाया जाता है, उस टेक्नोलॉजी को हम लोग बोलते हैं डीप फेक टेक्नोलॉजी। डीप फेक टेक्नोलॉजी इज अ टेक्नोलॉजी दैट कैन जनरेट फेक डिजिटल फोटो एंड साउंड रिकॉर्डिंग एंड वीडियो विच लुक जस्ट एज ओरिजिनल एज पॉसिबल, ताकि उसमें कोई डिफ्रेंशिएट ना कर सके कि हाँ ये ओरिजिनल है या ये रियल है और ये हमारा फेक। नेक्स्ट है हमारा ऑटोमेशन एंड इम्पैक्ट ओवर जॉब। ऑटोमेशन मीन जैसे ही हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंपनीज में या ऑर्गेनाइजेशंस में यूज होना चालू हुए हैं, तो वहां पर हम लोग का जो मशीन्स है वो हो गए हैं ऑटोमेट, मीन्स वहां पर ह्यूमन का इंटरेक्शन का कोई नीड नहीं है। तो यहाँ पर हम लोग का इम्पैक्ट ओवर जॉब हो पॉसिबल है, ह्यूमन का इंटरेक्शन नहीं है उसमें ऑटोमेशन में, तो ऑब्वियस ही बात है कि इम्पैक्ट ओवर जॉब हो गई होगा। मीन जो पीपल वहां पर इंटरेक्ट करते थे मशीन्स के साथ में, उनका क्या है, अब नीड नहीं है। तो ऐसे में क्या कर सकते हैं हम, ऐसे में पीपल हैं या जो एम्प्लॉयज हैं उनके स्किल्स को हम लोग एनहांस कर सकते हैं इन द टर्म्स ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल तो क्या है, अब हमारे हर ऑर्गेनाइजेशन में, हमारे हर इंडस्ट्रीज में वहां पर इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। तो ऐसे में क्या कर सकते हैं हम लोग, एम्प्लॉयज के स्किल्स को एनहांस कर सकते हैं फॉर फ्यूचर, ये ऑटोमेशन का कोई इम्पैक्ट ना पड़े उनके जॉब में, मींस वो अनएम्प्लॉयड ना हो। ऑटोमेशन एंड इम्पैक्ट ओवर जॉब क्या बोल रहा है, स्किल्स ऑफ एम्प्लॉयड मस्ट बी डेवलप्ड सो दैट दे कैन बी अ पार्ट ऑफ ऑटोमेशन एंड बी इन देयर जॉब। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारा खत्म होता है यूनिट वन ऑफ पार्ट बी। यूनिट वन में हम लोगों ने कवर किया सेशन वन, दैट इज फाउंडेशनल कॉन्सेप्ट ऑफ AI, सेशन टू AI डोमेन्स एंड टेक्नोलॉजी, सेशन थ्री AI एप्लीकेशन, सेशन फोर AI एथिक्स। इफ यू फाउंड द वीडियो इज इन्फॉर्मेटिव टू यू एंड यू हैव गेन्ड नॉलेज, प्लीज लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल फॉर फर्दर वीडियोज। इन द सेम channel we will cover all the units of class 10th which will come in CBSE board exam in detail, and we will try to solve the previous year question paper of artificial intelligence so that you can get an idea how the questions come in board exam.